अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको हर तरह की बीमारियों और परेशानी से बचाए, आमीन सब आमीन। तो ये रेसिपी बहुत ही फरमाइशी रेसिपी है और शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। और आज की रेसिपी में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ हाउ टू मेक अ चिकन चाइनीज़ कॉर्न सूप। और इसमें जो इंग्रेडिएंट्स हमारे डलेंगे, सबसे पहले हम चिकन को बॉईल करेंगे। और चिकन में हमारे साथ जाएगा जी वाटर, सॉल्ट टू टेस्ट, 9 to 10 गार्लिक्स, लोब ऑफ गार्लिक एंड गरम मसाला हमारे जाएगा इसमें। और हम चिकन को अच्छी तरह बॉईल करेंगे। ओके, तो अब हमारा चिकन बॉयल हो चुका है और हम लोगों ने इसके रेशे रेशे कर दिए। और अब हमारे पास जाएंगे ये 4 मेन इंग्रेडिएंट्स सूप बनाने के लिए। तो इसमें हमारे पास जाएगा जी चिकन जाएगा, एक एग जाएगा, थोड़ी सी ब्लैक पेपर जाएगा थोड़ा सा। और हम लोगों ने 1 कप 1/2 कप जो है ना, हम लोगों ने कॉर्नफ्लोर लिया है और उससे पानी में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। चिकन बॉईल करने के बाद जो हमारे पास स्टॉक बचा था हम लोगों ने वो ले लिया है। और इसमें हम एक अदद इसमें हम कनौर का जो चिकन क्यूब होता है हम वो शामिल करने के बाद इसमें हम शामिल करेंगे एक तो वो चिकन जो हम लोगों ने बॉईल किया था। इसके बाद हम ऐड करने लगे हैं जी इसमें ब्लैक पेपर। ब्लैक पेपर के डालने के बाद हम आपके सामने डालने जा रहे हैं कॉर्नफ्लोर सूप को गाढ़ा करने के लिए।
हम इसके बाद इसमें डालेंगे जी अंडा, और अंडा हम शामिल कर रहे हैं और आपने नीचे साथ साथ चमचा हिलाते जाना है। और इस तरह के कुछ आपको दिखेंगे ये एग डालते हुए। लीजिए हमारा चिकन कॉर्न सूप तैयार है, और अब हम लोगों ने इसे सूप बाउल में डाला है, और इसके साथ में आप लेमन काट के और थोड़े से मेरे पास एक सॉस सा था वो मैंने ले लिया है। और बहुत ही मज़ेदार गर्मा गर्म सूप आप घर पर बनाएं, इसमें आप कॉर्न भी ऐड कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग, और मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बिकॉज ये बहुत ही ज़्यादा आजकल लोगों की फरमाइश है, बिकॉज सर्दियाँ आ गई हैं तो लोग बनाना चाहते हैं बट उन्हें तरीके नहीं मिलते हैं। सो ये तरीका बहुत बेस्ट है, आप इसे ट्राई करें अपने घर पर, और बच्चों को भी दें और साथ में घर वालों को भी दें। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।